अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, अकीदुल्स किचन में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे हम मेथी की भुजिया सब्ज़ी। मेथी हमने ले ली है, आधे किलो मेथी है। इसको तोड़कर हमने वॉश करके रख लिया है। इसी के साथ हम लेंगे चॉप्ड आलू, 2-3 आलू हम लेंगे। हरी मिर्च है, हरी मिर्च के साथ हम एक बड़ा टमाटर काट के चॉप्ड करके रख लिए हैं। कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम होने के बाद हम हरी मिर्च ऐड कर देंगे। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी मेथी की भुजिया सब्जी है। इस थोड़ा सा कड़वा लगता है, इसमें टमाटर डालने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। ये कड़वापन अपना ख़त्म कर देता है। मिर्ची थोड़ी सी भून गई है, उसी में हमने मेथी को ऐड कर दिया है। उसी के साथ ही आलू को भी ऐड कर देंगे और उसी के साथ ही हम टमाटर को भी ऐड कर देंगे। तीनों चीज़ को ऐड करने के बाद हम अच्छे से इसको चलाते हुए इसको भून लेंगे और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढककर पका लेंगे। थोड़ी देर हो गया है, मेथी ने अपना सारा पानी छोड़ दिया है। कोई सी भी हरे साग ले लीजिए, वो अपना पानी छोड़ता है। जब तक ये पानी ड्राई नहीं होता तब तक हम इसमें नमक या कोई भी मसाले ऐड नहीं करेंगे। जब ये पानी अपना ड्राई कर लेगा, सूखा जाएगा, तब हम इसमें नमक और हल्दी ऐड करेंगे। देखिए इस तरह से अभी भी इसमें पानी है। इसको हम चलाते हुए भून लेंगे। इसमें अब हल्दी थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी डालेंगे और 1 टेबलस्पून नमक डालेंगे। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक बात, अगर हम पानी रहते हुए नमक डाल देते तो नमक ज़्यादा हो जाता है, इसलिए पानी इसका ड्राई हो जाए उसके बाद ही कोई सी भी स्पाइस आप ऐड कीजिए। इसे अच्छे से हम उलट पलट करते हुए भून लेंगे। जो इस पर दिख रहा है ये पानी, ये सूख जाएगा, तब तक हम इसे पकाएंगे। इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक कर रख देंगे। इससे आलू अच्छे से हो जाते हैं। अब हम खुले रख के इसको भूनेंगे। इसको देखिए लगभग 4 से 5 मिनट हो गए हैं भूनते हुए। मैं अब इसे खुले करके पकाएंगे। इसे अब धीमी धीमी आंच पर हम पकने देंगे। देखिए आलू अपना 90% हो गए हैं। कुछ मिनट और हम इसे पकाएंगे अच्छे से चलाते हुए। ये हमारी सब्ज़ी तैयार है। देखिए कितनी ही यम्मी और टेस्टी दिख रही है। उतना ही खाने में विंटर में मेथी बहुत मिल रही है। आप ये सारे सागों का यूज़ कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।